बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यू अपडेट के साथ महकमा मौसम के ताज़ा रिपोर्ट। आज 27 अक्टूबर और आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान मौसम कैसा रहेगा, जो कि एक मगरिब वक्त तक स्पेल की आमद शुरू है, जिससे अक्टूबर के पहले हफ्ते में मुल्क भर में अंदराज होगा, जिससे मूसलाधार बारिशें होंगी और गर्मी की सतह वो ये भी जान छूट जाएगी, क्योंकि अभी मौसम बदलना शुरू हो चुका है। इंशाअल्लाह इस बारिशों के बाद सर्दी की आमद होगी। याद रखें, तफसीलात से जाने से पहले हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि अभी हम मानसून से ख़त्म हो गया, अब सर्दियों में दाखिल हो रहे हैं। तो आपको धुंध के हवाले, बारिशों के हवाले और बर्फ़बारी के हवाले बताते रहेंगे किस तरह का पाकिस्तान भर में मौसम कैसा रहेगा। सबसे पहले बात की जाए खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से, तो खैबर पख्तूनख्वा में माशाल्लाह 4 से 8 अक्टूबर के दौरान मुल्क भर के बलाई और वसी इलाकों में मगरबी हवाएं का एक स्पेल मूसलाधार बारिश होने के इम्कानात मौजूद हैं, जिसमें मज़ीद ज़बरदस्त बारिशें होंगी। जिससे सबसे पहले खैबर पख्तूनख्वा की बात की जाए, खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में अच्छी बारिश होने के इम्कानात मौजूद हैं, जिसमें डेरा इसमाइल खान, टांग, लकी मरवत, मीरानशाह, कोहाट, बन्नू, करक, पेशावर, मर्दान, लोहारदीर, पारा चनाब, स्वाबी, चासद्दा, नौशहरा, एबटाबाद, मानसेरा, चारबाग, बालाकोट, मलाकन, हज़ारा डिवीज़न, सवात, चित्राल, मलजब्बा, नरान कागान, बाबू साटोप, इन इलाकों में वादी कलाम 4 अक्टूबर से लेकर 7 अक्टूबर के दौरान वफ़े साथ आंधी और गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश के इम्कानात, जिसमें चंद मकानात पर शदीद आलाबारी के इम्कानात भी मौजूद हैं। खैबर पख्तूनख्वा के जो बराई इलाके हैं, जिससे गर्मी की शिद्दत में बिल्कुल कमी हो जाएगी। साथ साथ आज़ाद कश्मीर के जो बलाई इलाके हैं, 4 से 7 अक्टूबर के दौरान आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में, जिसमें मुजफ्फराबाद, वादी नीलम, रावलाकोट, कोटली, इसके आसपास इलाकों में जो बुलंद पहाड़ों पर अच्छी बर्फबारी और गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश होने के इम्कानात मौजूद है। साथ साथ गिलगित बल्तिस्तान, इन इलाकों में ज़बरदस्त बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। जब से 4 से 7 अक्टूबर के दौरान कहीं की हल्की से दरमियानी पंजाब के इलाकों में बारिश के इम्कानात मौजूद हैं। उन इलाकों का भी नाम लिए जाएंगे, जिसमें इस्लामाबाद, रावलपिंडी, अटक, कलासेदा, चकवाल, गुजरखान, चकवाल, झेलम, गुजरावाला, सियालकोट, नारोवाल, पसूर, जफरवाल, मंडी बहाउद्दीन, डस्का, हफ्साबाद, मुरीदके, पतोकी, कसूर, शेखपुरा, लाहौर, लड़काना साहब, मियाँ वाली, खुशाब, सरगोदा, चुनियोट, नूरपुर, फैसलाबाद, रसूलपुर, चुंजियाँ के इलाके शामिल हैं। इन इलाकों में हल्की से दरमियानी की बूंदाबांदी से की तेज़ बारिश के इम्कानात मौजूद हैं, जबकि वस्ती पंजाब के दीगर इलाकों में और जुनूबी पंजाब जैसे रहमर खान, बावलपुर, राजनपुर, लियाकतपुर, अहमदपुर, शिरकिया, डेरा गाजी खान, बाबा-नगर, इस दौरान मौसम मतला जुज़वी तौर पर आबरूद रहेगा। कहीं की बूंदाबांदी हो सकती है, जिसमें गर्मी की शिद्दत इन इलाकों में कम रहेगी 4 से 7 अक्टूबर की तरह, क्योंकि मगरिब के तक स्पेल जब दाखिल होगा, इससे तेज़ हवाएं चलेंगी, आलाबारी होंगे, जिससे टेम्परेचर कम होना शुरू हो जाएंगे। जबकि रात और सुबह के औकात में मौसम ठंडा रहने का इम्कान मौजूद है, जबकि कुछ कोस्टल बेल्ट पर हल्की से दरमियानी तेज़ बारिश होने के इम्कान मौजूद है। ये सिलसिला आने वाले दिनों तक मुल्क भर में रहेगा, जिससे गर्मी की शिद्दत ये भी कह सकते हैं आखिरी दिन रह गए हैं बस गर्मी के। इस दौरान बलोचिस्तान के फिलहाल कोई बारिश इलाकों में कोई खास बारिश के इम्कान नज़र नहीं आ रहे। कोस्टल पर गरज चमक के साथ बारिश के इम्कान होने के इम्कान मौजूद हैं, जबकि दीगर इलाकों में मौसम साफ़ और खुश्क रहेगा। इसके आसपास इलाकों में कोई सिस्टम नज़र नहीं आ रहा। बात की जाए सिंध के हवाले, तो सिंध में भी इस तरह का मौसम है, कोई फ़िलहाल कोई बारिशों का इम्कान नज़र नहीं आ रहे। हाँ, 5 से 8 अक्टूबर के दौरान छाछरों के आसपास इलाकों में बादल बनने की बूंदाबांदी हो सकती है। फिलहाल बारिशों का इम्कान कम है। इस सिलसिले से तूफ़ानी हवाएं और मोटे ओले यालाबारी के इम्कान मौजूद हैं। किसान भाई अपने जो काश्त करते हैं, अपनी फसलों को पानी लगाएँ। आगे बारिशों का हवाला है।